एफ डिलक्स BS6 बाइक का मोटर है और ये मोटर जो है खराब हो चुका है। तो हम आपको बताते हैं, अगर इसे रिपेयर करने की आप प्रयास कहीं से भी करते हैं तो आप इसे रिपेयर नहीं कर सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर खोलने का कहीं से ऑप्शन नहीं है। भले अगर इसके अंदर पेट्रोल कम दे तो एक आध बार ये रिपेयर होता है। यहाँ पर अगर आप चोट मारते हैं 8 की टी गोटी लगा के तो फिर यहाँ से पेट्रोल फेंकने लगती है, लेकिन आप इसे कहीं से भी खोल नहीं सकते हैं, ठीक है ना। अगर आप इसे देखेंगे तो कहीं से भी आप इसे स्क्रू नहीं दिया गया है, कहीं से भी बिल्कुल भी नहीं खोल सकते हैं आप। अगर ये जल जाती है तो चेंज ही करना पड़ता है, कभी कदार रिपेयर होता है यहाँ पर चोट मारने के बाद।